इस संस्था के संस्थापक रविंद्रनाथ सिंह को सादा प्रणाम। मैं सर्वप्रथम सोशल एंड मोटिवेशनल ट्रस्ट ग्रुप को नमन करती हूँ। इससे जुड़े सभी सदस्यों का आभार व्यक्त करती हूँ। राष्ट्रीय सलाहकार रथिंद्र नाथ झा को नमस्कार। मेरी प्रिय, मेरे हृदय के हृदयांगन में बसने वाली ममता सिंह जी को हृदय से आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। आरती झा, जिन्होंने मुझे इस संस्था में एकल काव्य पाठ करने का अवसर प्रदान किया, मैं इनकी शुक्रगुजार हूँ। मेरी एक पुस्तक रसबिंदु काव्य संकलन जो प्रकाशित हो चुकी है, अब मेरी दूसरी पुस्तक प्रकाशित होने वाली है। काव्य पाठ शुरू करने से पहले मैं माँ सरस्वती के चरणों में अपना नमन प्रस्तुत करना चाहती हूँ। तो प्रस्तुत है सरस्वती वंदना। सुर की देवी स्वरित साधिना ज्ञान दायिनी माँ शारदे, सात स्वरों का साज सजाती, सात स्वरों का साज सजाती, वीणा वादिनी माँ शारदे। सुर की देवी स्वरित साधना ज्ञान दायिनी माँ शारदे। नमन करूँ माँ शीश झुका कर, नमन करूँ माँ शीश झुका कर, चरण पड़ूँ माँ शरण में आकर, मानव में मानवता आती, मानव में मानवता आती, शुभाशीष ही तेरा पाकर। हे बुद्धि विधाता जग की माता, हे बुद्धि विधाता जग की माता, सुवे वरदायिनी माँ शारदे। सुर की देवी स्वरित साधना ज्ञान दायिनी माँ शारदे। ध्यान लगाऊं माँ मैं तुझ में, ध्यान लगाऊं माँ मैं तुझ में, ज्ञान दीप जो जले माँ मुझ में, ज्ञान दीप जो जले माँ मुझ में। हे माँ ज्योतिर्मयी ज्योत्सना, हे माँ ज्योतिर्मयी ज्योत्सना, इस प्रकाश को तीनन बुझने। पद्मासना माँ करु उपासना, पद्मासना माँ
करु उपासना परोपकारिणी मां शारदे। सुर की देवी स्वरित साधना ज्ञानदायिनी मां शारदे। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है परिहार। कहा गया है कि कवि की लेखनी में बहुत ताकत होती है। वो अपने लेखन के माध्यम से लोगों के मन में एक नया जोश, एक नई जागृति पैदा कर देता है। प्रस्तुत है परिहार। अपनी भारतीय संस्कृति का इतिहास समर रहे, बस उसी पे आधारित त्योहार होना चाहिए, बस उसी पे आधारित त्योहार होना चाहिए। बढ़ी जा रही विदेशी संस्कृतियां क्यों स्वदेश में, बढ़ी जा रही विदेशी संस्कृतियां क्यों स्वदेश में। आवश्यक है अब उचित परिहार होना चाहिए, आवश्यक है अब उचित परिहार होना चाहिए। अपनी भारतीय संस्कृति का इतिहास अमर रहे, बस उसी पर आधारित त्योहार होना चाहिए। लोग कहने लगे हैं कि युग बदलता जा रहा है, लोग कहने लगे हैं कि युग बदलता जा रहा है। बदलते युग के अनुसार ही व्यवहार होना चाहिए, बदलते युग के अनुसार ही व्यवहार होना चाहिए। किंतु समझना है मुझको कि क्या उचित क्या अनुचित, किंतु समझना है मुझको कि क्या उचित क्या अनुचित। सुदृढ़ मानवता ही दृढ़ आधार होना चाहिए, सुदृढ़ मानवता ही दृढ़ आधार होना चाहिए। अपनी भारतीय संस्कृति का इतिहास अमर रहे, बस उसी पे आधारित त्योहार होना चाहिए। विसंगतियों से लिपटी हुई, विसंगतियों में लिपटी हुई दोष युक्त विकृतियां, काव्य माध्यम से रसबिंदु सुधार होना चाहिए, काव्य माध्यम से रसबिंदु सुधार होना चाहिए। पाठ बनाकर प्रेम का संदेश यूं दिया जाए, पाठ बनाकर प्रेम का संदेश यूं दिया जाए। काव्य रचना में कवि का अवतार होना चाहिए, काव्य रचना में कवि का अवतार होना चाहिए। अपनी भारतीय संस्कृति का इतिहास अमर रहे, बस उसी पे आधारित त्योहार होना चाहिए। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है जीवन। ये जीवन की दुनिया है, दुनिया में ही जीवन है। ये जीवन की दुनिया है, दुनिया में ही जीवन है। खट्टी मीठी कुछ सुख कुछ दुख, अनुकूल है कुछ कुछ है विमुख, अनुकूल है कुछ है विमुख। जो चाहूं पूरा हो जाए, रहने ऐसा जीवन का रुख। जो चाहूं पूरा हो जाए, रहने ऐसा जीवन का रुख। ये जीवन की दुनिया है, दुनिया में ही जीवन है।
मधुबन सा यह मधुबन है, दुनिया में ही जीवन है। जन्म लिए बचपन को पाया, जवानी से बुढ़ापा आए। जन्म लिए बचपन को पाया, जवानी से बुढ़ापा आए। गुजरती रही आयु अरनिस, कौन सा पल इतिहास बनाया। क्या होता है ये जीवन है, दुनिया में ही जीवन है। उपहास भी इतिहास होता, परिहास भी इतिहास होता। उपहास भी इतिहास होता, परिहास भी इतिहास होता। इससे विरत रखे जीवन को, वो जीवन का विकास होता। रस बिंदु सघन जीवन में, दुनिया में ही जीवन है। ये जीवन की दुनिया है, दुनिया में ही जीवन है। मेरी अगली कविता देश पे आधारित। ज्ञान है, विज्ञान है, वेद और पुराण है, धर्म शाश्वत कर्म में भारत मेरा महान है। ज्ञान है, विज्ञान है, वेद और पुराण है, धर्म शाश्वत कर्म में भारत मेरा महान है। धर्म ध्वजा फहरा रही, धर्म ध्वजा फहरा रही, कर्म ध्वजा लहरा रही, नित्य गढ़े भारत भविष्य, इच्छा यही बहरा रही, इच्छा यही बहरा रही है। निज गुरुत्व का ध्यान है, ज्ञान है, निज गुरुत्व का ध्यान है, मान है, सम्मान है, ज्ञान है, विज्ञान है, वेद और पुराण है, धर्म शाश्वत कर्म में भारत मेरा महान है। अंतरिक्ष पे चढ़ चले, सागर में भी उतर चले, अंतरिक्ष पर चढ़ चले, सागर में भी उतर चले, विश्व को दिखला दिया जल नभ थल की हलचले, विश्व को दिखला दिया जल नभ थल की हलचले। जय में विज्ञान है, जवान है, किसान है, जय में विज्ञान है, जवान है, किसान है, ज्ञान है, विज्ञान है, वेद और पुराण है, धर्म शाश्वत कर्म में भारत मेरा महान है। जगत गुरु यह देश है, दिया विश्व संदेश है, जगत गुरु यह देश है, दिया विश्व संदेश है। न युग की नौ चेतना, भारत भूमि का वेश है, भारत भूमि का वेश है। अनादि पुरातन सभ्यता, रस बिंदु जिसका ज्ञान है, अनादि पुरातन सभ्यता, रस बिंदु जिसका गान है, ज्ञान है, विज्ञान है, वेद और पुराण है, धर्म शाश्वत कर्म में भारत मेरा महान है। मेरी अगली कविता है नारी या सहेली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली,
सुलझी हुई कुछ उलझी, कुछ अलबेली न मिली। सुलझी हुई कुछ उलझी, कुछ अलबेली न मिली। बनी जो क्षण में कविता, बनती क्षण में कहानी। बनी जो क्षण में कविता, बनती क्षण में कहानी। लिपिका लिखित या मुद्रित या चर्चित मुख जुबानी। नारी की भ्रूण हत्या, नारी जो भ्रूण थैली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली। गोदाई जो माँ के, नारी ही वह अनन्या। गोदाई जो माँ के, नारी ही वह अनन्या। मानी गई भारत में भवानी स्वरूप कन्या। उंगली पकड़ पिता की, थामी पति की हथेली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली। पुरुष नारी संरक्षक, रखता वही सम्मानित। पुरुष नारी संरक्षक, रखता वही सम्मानित। संस्कारहीन पुरुष से नारी हुई अपमानित। खिलौना समझा खेला, कर दी मैली कुचैली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली। खिलौना वस्तु अचेतन, नारी संचेतक शक्ति। सामाजिक बंधन बद्ध, सुरक्षार्थ अभिव्यक्ति। नारी के दो प्राण, नारी के दो प्रारूप। कुसुम्बी वही कसैली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली। त्रेता रचित रामायण, द्वापर का महाभारत। त्रेता रचित रामायण, द्वापर का महाभारत। सीता हो या द्रौपदी, है नारी रूप अस्मारक। दामिनी दमन रस बिंदु, यह शैली है विशैली। मैं हूँ नारी सहेली, मैं नारी हूँ पहेली। मेरी अगली कविता है दिखा। दुनिया की बातों को सुनकर मत जीवन को उलझाओ। दुनिया की बातों को सुनकर
मत जीवन को उलझाओ, सत्य की परख करके सत्यता को समझाओ। दुनिया की बातों को सुनकर मत जीवन को उलझाओ। कर्मों को आधार बनाकर जीने की कला सिखाओ। कर्मों को आधार बनाकर जीने की कला सिखाओ। दुनिया की बातों को सुनकर मत जीवन को उलझाओ। पल पल को सुदृढ़ बनाकर जटिल राहों को सुलझाओ। पल पल को सुदृढ़ बनाकर जटिल राहों को सुलझाओ। दुनिया की बातों को सुनकर मत जीवन को उलझाओ। मानवता का निर्माण करो, अच्छी राह दिखाओ। मानवता का निर्माण करो, अच्छी राह दिखाओ। दुनिया की बातों को सुनकर मत जीवन को उलझाओ। कहा गया है जीवन एक गणित है। व्यक्ति जीवन भर जोड़ घटाना गुणा भाग लगाता रहता है। अंत में यही जोड़ घटाना गुणा भाग लगाते लगाते उसकी जीवन लीला समाप्त हो जाती है, पर वो जोड़ घटान पूरा नहीं होता है मरते दम तक। मेरी कविता का शीर्षक है गणित। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल हैं। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल हैं। जोड़ घटाना गुणा भाग में उलझा मानव का जीवन। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल हैं। ईश्वर है उसका निर्णायक, समझ न पाया मानो। ईश्वर है उसका निर्णायक, समझ न पाया मानो। सुख दुख के भवसागर में जीवन को जीता मानो। सुख दुख के भवसागर में जीवन को जीता मानो। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल हैं। जैसे जैसे सवालों को मैं सुलझाती जाती हूँ, जैसे जैसे सवालों को मैं सुलझाती जाती हूँ, फिर कुछ नए कुछ पुराने सवाल आते जाते हैं। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल हैं।
सुलझाते न जाने कब जीवन बीत गया। समय की तेज धारा में शेष गणित कैसे सुलझाए। समय की तेज धारा में शेष गणित कैसे सुलझाए। जीवन एक गणित है, हम उसके सवाल। मेरी अगली कविता है मुर्दे की खोपड़ी। जब आदमी मर जा रहा है तो उसकी जो खोपड़ी है शमशान घाट पर पड़ी हुई है, वह रागीर से क्या कहती है सुनिए। शीर्षक है मुर्दे की खोपड़ी। रसबिंदु सुनो कह पड़ी रसबिंदु सुनो कह वो पड़ी। वो थी मुर्दे की खोपड़ी। रसबिंदु सुनो कह वो पड़ी। वो थी मुर्दे की खोपड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। होश में चल यहाँ मत कर। होश में चल यहाँ मत कर। न दिखा यह झूठी हेकड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी। जो अपनी बातें कह पड़ी। जो अपनी बातें कह पड़ी। कभी जवाहर जड़े रथ पर चल रही थी मैं भी मत कर। कभी जवाहर जड़े रथ पर चल रही थी मैं भी मत कर। पड़ते न थे पांव जमी पे। पड़ते न थे पांव जमी पर। देखी नहीं जीवन के पथ पर। देखी नहीं जीवन के पथ पर। अंत में जब वो दिन आया। अंत में जब वो दिन आया थी 100 बनकर मैं सो पड़ी। थी 100 बनकर मैं सो पड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। गुजरी थी कई मोड़ों से। गुजरी थी कई मोड़ों से। घायल वक्त की कोड़ों से। घायल वक्त की कोड़ों से। मानव थी मानवता रहित। मानव थी मानवता रहित। होड़ थी तब उन घोड़ों से। होड़ थी तब उन घोड़ों से। थकी हारी उठ न सकी। थकी हारी उठ न सकी मैं। हाथों से जीवन धो पड़ी। थकी हारी उठ न सकी मैं। हाथों से जीवन धो पड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। अब बची थी मांस लोथड़ी। सड़ने लगी और यूं सड़ी। सड़ने लगी और यूं सड़ी। कीड़े मकोड़ी की खुराक बनती गई थी पड़ी पड़ी। कीड़े मकोड़े की खुराक बनती गई थी पड़ी पड़ी। कहाँ गई दबदबा मेरी। कहाँ गई दबदबा मेरी। हंसते हंसते थी यूं रो पड़ी। हंसते हंसते थी रो पड़ी। बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। चलती जो घड़ी की सुई। चलती जो घड़ी की सुई।
हर आह पर निकली हुई, हर आह पर निकली हुई, सुन न सकी थी वो नसीहत, सुन न सकी थी वो नसीहत, कान में गलफत की रुई, कान में गलफत की रुई। खत्म होती गई जिंदगी, खत्म होती गई जिंदगी, क्यों न सोची घड़ी दो घड़ी, क्यों न सोची घड़ी दो घड़ी, बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। मुड़ मुड़ मुड़ी सिकुड़ी चिपुड़ी, कभी रेंगी कभी लेहुड़ी, मुड़ मुड़ मुड़ी सिकुड़ी चिमुड़ी, कभी रेंगी कभी ले उड़ी। तने हुए उम्र के अरगन, तने हुए उम्र के अरगन, होते जन्म मृत्यु आ जुड़ी, होते जन्म मृत्यु आ जुड़ी। जन्म मृत्यु के बीच सत्ता शाश्वत जीवन पर जो अड़ी, जन्म मृत्यु के बीच सत्ता शाश्वत जीवन पर जो पड़ी, बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। जन्म मृत्यु दोनों के पार जीवन का होता अवतार, जन्म मृत्यु दोनों के पार जीवन का होता अवतार। पा लेता है जो अमरत्व, पा लेता है जो अमरत्व, तपशील सत्कर्म आधार, तपशील सत्कर्म आधार। रस बिंदु को हुआ आभास, उसके लौ में थी पड़ी खोपड़ी, रस बिंदु को हुआ आभास, उसके लौ में थी पड़ी खोपड़ी, वो थी मुर्दे की खोपड़ी, बोली मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी, मैं हूँ मुर्दे की खोपड़ी। मेरी अगली कविता बहुत अच्छा लग रहा है। ममता जी की उपस्थिति, मैं बहुत देर से आप ही का इंतजार कर रही थी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नदियाँ। नदियों की धारा जैसी बहती जीवन की धारा, नदियों की धारा जैसी बहती जीवन की धारा। जीवन एक नदी है, हम उसकी धारा, जीवन एक नदी है, हम उसकी धारा। नदियों की धारा जैसी बहती जीवन की धारा। समय की धारा में रुकता नहीं कभी जीवन, समय की धारा में रुकता नहीं कभी जीवन। उबड़ खाबड़ राहों पे थमता नहीं कभी जीवन, उबड़ खाबड़ राहों पे थमता नहीं कभी जीवन। नदियों की धारा जैसी बहती
जीवन की धारा। हर मुश्किल राहों पे चलना सिखलाती हैं ये नदियाँ। हर मुश्किल राहों पे चलना सिखलाती हैं ये नदियाँ। हर मुश्किल कामों में नई चेतना जगाती हैं नदियाँ। हर मुश्किल कामों में नई चेतना जगाती हैं नदियाँ। नदियों की धारा जैसी बहती जीवन की धारा। सुख दुख है जीवन के संग। जीवन का सदुपयोग करो। सुख दुख है जीवन के संग। जीवन का सदुपयोग करो। परोपकार का काम करो। जीवन को सफल बनाओ। परोपकार का काम करो। जीवन को सफल बनाओ। नदियों की धारा जैसी बहती जीवन की धारा। ममता जी, आप सुन रही हैं? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और आशा करती हूँ आपको अच्छा लगेगा भी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है, जब दो साथी रहता है और एक नहीं रहता है तो अकेले रहना जरा मुश्किल होता है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है, तुम बिन। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ। तुम मेरे जीवन के सात स्वरों में हो। तुम मेरे जीवन के सात स्वरों में हो। सांसों में मेरे तुम हो। धड़कन में मेरी तुम हो। सांसों में मेरे तुम हो। धड़कन में मेरे तुम हो। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ। जब से तुमसे दूर हुई तन्हा पाया जीवन को। जब से तुमसे दूर हुई तन्हा पाया जीवन को। तन्हाई तुम दूर करो। आशाओं को पूर्ण करो। तन्हाई तुम दूर करो। आशाओं को पूर्ण करो। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ। तुम बिन दुनिया के सारी रिश्ते हैं बेकार। तुम बिन दुनिया के सारे रिश्ते हैं बेकार। जीवन के हर क्षण में
अश्क उभरता है तेरा, जीवन के हर क्षण में अश्क उभरता है तेरा। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ, मेरे जीवन में आकर सात स्वरों का सरगम भर दो, मेरे जीवन में आकर सात स्वरों का सरगम भर दो। कामना पूर्ण करो मेरी, तुमसे है ये अभिलाषा, कामना पूर्ण करो मेरी, तुमसे है ये अभिलाषा। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ, तुम मेरे जीवन के सात स्वरों में हो, सांसों में तुम, सांसों में मेरे तुम हो, धड़कन में मेरे तुम हो। तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ, तुम बिन कैसे जीऊं ये हमको बतलाओ। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग मेरी कविताएं सुन रहे हैं, सबको मेरी तरफ से विशेष विशेष आभार। मेरी अगली कविता का शीर्षक है सप्त। जब जब गुनगुन करती हूँ न जाने शब्द कहाँ से आते हैं, जब जब गुनगुन करती हूँ न जाने शब्द कहाँ से आते हैं, मेरे अंतरे भावों को छू कर कुछ हमसे लिखवा जाते हैं, मेरे अंतरे भावों को छू कर कुछ हमसे लिखवा जाते हैं। जब जब गुनगुन करती हूँ न जाने शब्द कहाँ से आते हैं, इस वीराने जीवन में प्रेम रस टपका जाते हैं, इस वीराने जीवन में प्रेम रस टपका जाते हैं। जब जब गुनगुन करती हूँ न जाने शब्द कहाँ से आते हैं, शब्दों का महत्व दिखा जाते हैं, पल पल को समझा जाते हैं, शब्दों का महत्व दिखा जाते हैं, पल पल को समझा जाते हैं। जब जब गुनगुन करती हूँ न जाने शब्द कहाँ से आते हैं, रस बिंदु को राह दिखा जाते हैं, जीवन सरस बना जाते हैं, रस बिंदु को राह दिखा जाते हैं, जीवन सरस बना जाते हैं। जब जब गुनगुन करती हूँ
न जाने शब्द कहाँ से आते हैं। जब जब गुनगुन करती हूँ, न जाने शब्द कहाँ से आते हैं। मेरी अगली कविता है कि जैसे जैसे नायक की भाव भंगिमा परिवर्तित होती है, वैसे वैसे मेरे शब्द बदलते हैं। मेरी कविता का शीर्षक है तुम। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। जब तुम हंसते हो, शब्द मेरे हंसते हैं। जब तुम हंसते हो, शब्द मेरे हंसते हैं। जब तुम रोते हो, शब्द मेरे रोते हैं। जब तुम रोते हो, शब्द मेरे रोते हैं। मेरी खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। जब तुम चुप हो जाते हो, शब्द मेरे थम जाते हैं। जब तुम चुप हो जाते हो, शब्द मेरे थम जाते हैं। जब तुम तन्हाई में होते हो, शब्द मेरे खो जाते हैं। जब तुम तन्हाई में होते हो, शब्द मेरे खो जाते हैं। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। तुम हो तो मेरे शब्द हैं, तुम नहीं तो शब्द नहीं। तुम हो तो मेरे शब्द हैं, तुम नहीं तो शब्द नहीं। शब्दों का निर्माण करो, शब्दों का श्रृंगार करो। शब्दों का निर्माण करो, शब्दों का श्रृंगार करो। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। शब्दों के इस खेल में, शब्दों के इस धूप छाँव में, शब्दों के इस खेल में, शब्दों के इस धूप छाँव में, प्रगति का मार्ग प्रशस्त करो। जीवन का नव निर्माण करो। प्रगति का मार्ग प्रशस्त करो। जीवन का नव निर्माण करो। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। मेरे खुशियों में आ जाओ, शब्दों को साकार करो। अब हम
आपको एक बहुत ही सुंदर हास्य कविता सुनाने जा रहे हैं। वो क्या है? कल तक जिसे मैं बहुत चाहती थी, कल तक जिसे मैं बहुत चाहती थी, नहीं चाहती अब उसे देखना भी, नहीं चाहती अब उसे देखना भी। कल तक जब वो मेरे पास आता था, कल तक जब वो मेरे पास आता था, मैं उसे अपने पल्लू में छिपा लेती थी। कल तक जब वो मेरे पास आता था, मैं उसे अपने पल्लू में छिपा लेती थी। कोई देख न ले, कोई देख न ले। अब उसे देखना भी पसंद नहीं करती, अब उसे देखना भी पसंद नहीं करती। कोई ये न पूछो क्यों, कोई ये न पूछे क्यों। पड़ गया जो मुझे उसे फेंकना, पड़ गया जो मुझे उसे फेंकना। वो क्या है बता दूं, वो क्या है बता दूं। हाँ, वो है पुराना 500 और 1000 का नोट। वो है पुराना 500 और 1000 का नोट। मेरी अंतिम कविता है और मैं अपनी अंतिम कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। आपको अच्छा लगेगा आशा करती हूँ। निर्मल गंगा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को, प्रकृति सुंदरी के ही द्वारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को, प्रकृति सुंदरी के ही द्वारा। जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा की धारा, जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा की धारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को, प्रकृति सुंदरी के ही द्वारा। हिम श्रृंगों से हुई निर्झरित जल प्रपात प्राकृतिक सौंदर्य। हिम श्रृंगों से हुई निर्झरित जल प्रपात प्राकृतिक सौंदर्य। वही सहस्त्रों धाराओं में बनी भारत की भुवनेश्वर। वही सहस्त्रों धाराओं में बनी भारत की भुवनेश्वर। नगर ग्राम तीर्थ स्थल प्यारा, नगर ग्राम तीर्थ स्थल प्यारा। जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा जल धारा। दुर्गम स्थल की दुर्लभ जड़ियां धाराओं से टकरा टकरा। दुर्गम स्थल की दुर्लभ जड़ियां धाराओं से टकरा टकरा। प्रकृति सुंदरी पेने छावर
धाराओं में चकरा चकरा प्रकेश सुंदरी परनेऊ छावर। धाराओं में चकरा चकरा रस रस सतत समर्पित करती औषधि भेषज का भंडारा। रस रस सतत समर्पित करती औषधि भेषज का भंडारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को प्रकृति सुंदरी के द्वारा। पवित्र पावनी पौष्टिक सरस स्वस्थ स्वास्थ्य प्रदायिनी गंगा। पवित्र पावनी पौष्टिक सरस स्वस्थ स्वास्थ्य प्रदायिनी गंगा। स्नान पान सेवन करते नित्य रोगी व्यक्ति हुआ जो चंगा। स्नान पान सेवन करते नित्य रोगी व्यक्ति हुआ जो चंगा। सबके हित में बही निरंतर गंगा कहीं न कसी किनारा। सबके हित में बही निरंतर गंगा कहीं न कसी किनारा। जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा की गंगा जल धारा। पशु पक्षी भी गंगा जल से स्वास्थ्य लाभ है निश्चित पाते। पशु पक्षी भी गंगा जल से स्वास्थ्य लाभ है निश्चित पाते। वे गंगा जल या गंगा जल श्रेणी विलय नहीं कर पाते। वे गंगा जल या गंगा जल श्रेणी विलय नहीं कर पाते। मानो है जो गंगा माँ के इसे सम्मान सहित पुकारा। मानो है जो गंगा माँ कहे इसे सम्मान सहित पुकारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को प्रकृति सुंदरी के द्वारा। बहता पानी कहने वाले न समझो नाली नाला। गंगा को माँ भले न बोलो न घोलो इसके जल में जहर। गंगा को माँ भले न बोलो न घोलो इसके जल में जहर। अन्यथा पुनः नहीं मिलेगा गंगा का जल निर्मल न्यारा। जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा जल धारा। प्रकृति की सुकृति रस बिंदु मानो से जिसका संरक्षण। प्रकृति की सुकृति रस बिंदु मानो से जिसका संरक्षण। मानो के मन का मैलापन दिखता रहा जो
ऐसा लक्षण, मानो के मन का मैलापन दिखा रहा जो ऐसा लक्षण। अन्य प्रकृति संग मलिन गंगा मांगती मानव से सारा। अन्य प्रकृति संग मलिन गंगा मांगती मानव से सारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को प्रकृति सुंदरी की द्वारा। जीवन की धारा से जुड़कर बहती जो गंगा की धारा। अमृत मिला प्राणी प्राणी को प्रकृति सुंदरी के द्वारा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जो लोग मेरी कविता को, मेरे काव्य पाठ को सुन रहे हैं, उनका मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। ममता सिंह, जो मेरे लिए बहुत प्रिय हैं और उनसे बात होती रहती है, मेरे हृदय के हृदयांगन में वो हमेशा विराजमान रहती हैं। मैं ममता सिंह जी का दिल से एक बार पुनः आभार व्यक्त करती हूँ। इस संस्था के संस्थापक रविंद्रनाथ सिंह, जो साहित्य के क्षेत्र में अपना योगदान दे रहे हैं, वो मेरे लिए बहुत ही सराहनीय है, नमन करने योग्य है। आरती झा ने मुझे इस काबिल समझा और एकल काव्य पाठ करने का अवसर प्रदान किया। मैं उनका तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। गलती हो गई और इसी के साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद।